हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z8 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं अगर आपके मोबाइल फ़ोन में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है तो। ठीक है, आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है या फिर बहुत ही कम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए आपको करना क्या है। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है, तो आपकी स्क्रीन के सामने ये वाला पेज आएगा। इस पेज में आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जो सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों आपको अगला काम ये करना है कि आपका मोबाइल फोन का अगर ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना, तो आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो आपको अपने मोबाइल फोन का ब्लूटूथ जो है वो बंद करके रखना है। और अगर आपके मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो एयरप्लेन मोड को भी आपको बंद करके रखना है। ठीक है ना, और अगर आपका मोबाइल फोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो मोबाइल फोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। तो ये जो मैंने आपको 3 सेटिंग बताई है, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी तो इससे आपके फोन में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो इन सेटिंग्स को आपको तीनों को बंद करके रखना है। इन्हें आपको तभी चालू करना है तीनों सेटिंग को, या फिर कभी भी आप इनका यूज करते हैं ना तब आपको इनको चालू करना है, अदरवाइज बाकी समय बंद करके रखना है। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको ना अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक कर लेना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है फोन का सॉफ्टवेयर हमारा अपडेट ना होने के कारण भी हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियां आने लग जाती हैं। तो अगर आपका फोन का सॉफ्टवेयर अगर आपका अपडेट नहीं है तो उसे आपको अपडेट कर लेना है। ठीक है ना, अब दोस्तों अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है कि मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण साउंड की आवाज नहीं आती है, तो आपको मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। किसी ब्रश या कॉटन या जैसे भी करके साफ कर लेना है, लेकिन हल्के हाथों से साफ करना है। ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगाना है स्पीकर में, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं, मोबाइल फोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो आपको अपने मोबाइल फोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, जिससे आपके मोबाइल फोन की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट कर देना है, अदरवाइज फोन को रीसेट नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन पे आपको टैप करना है। यहाँ पर आपको जो है ना सबसे ऊपर सर्च आइकन पर टैप करेंगे तो आपका यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में लिखना है रीसेट। आपको नीचे रीसेट का ये ऑप्शन शो हो जाएगा, रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा। रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे ये इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले आपको दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको यह ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात यह ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने फोन को रीसेट करना है। ठीक है, मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करेंगे तो इससे आपके फोन की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, सर्विस सेंटर चले जाना है और वहां पर आपको अपना फोन दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपकी साउंड की प्रॉब्लम आ रही है फोन में। ठीक है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। ठीक है।